क्या ये सच है कि आप 10,000 रुपए तक की खरीदी पर 1,000 रुपए का कैशबैक दे रहे हैं? हाँ, ये बिल्कुल सच है, पर इसकी कुछ शर्तें हैं। कैसी शर्तें? बस वही कंफ्यूजन है। बहुत आसान है, बस आपको हमारे इंस्टाग्राम और यूट्यूब की वीडियोस को लाइक, शेयर, कमेंट, पेज को फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब करना है। इतना सब कुछ? हाँ, सुनने में थोड़ा ज़्यादा है, पर करने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। सबसे ज़रूरी बात, आपको देवउठनी एकादशी तक इन स्टेप्स को फॉलो करना होगा और स्क्रीनशॉट लेकर अपनी फोटो एल्बम में सेव कर लीजिए। फिर आप कभी भी हमारी दुकान से शॉपिंग करते हैं और स्क्रीनशॉट दिखाते हैं तो आपको मिलेगा 10,000 रुपये की खरीदी पर 1,000 रुपये का कैशबैक डिस्काउंट। ये तो बड़ा ही अच्छा ऑफर है। ठीक है, तो मैं भी वॉशिंग मशीन ले ही लेती हूँ। जल्दी करो, वीडियो को सर्च करो। बाय। मुझे स्टेप्स जल्दी से जल्दी फॉलो करना है।